गाइस पहले ये वीडियो देख लो, उसके बाद इसके फनी कमेंट्स को पढ़ेंगे। अरे बाबा तो चलिए शुरू करते हैं। आज पता चला दिल में रिंगटोन भी बजता है। अभी समझ में आया दिल तक गाना कैसे पहुंचेगा। दिल के अंदर ट्रैफिक जैम है। भाई तेरे दिल के अंदर रेलवे ट्रैक है क्या? FM 92.6 सुनो अपने दिल की आवाज।